आइए हम आपको बताते हैं कुदरत का जिंदा सबसे मौजिज़ा। पहले ये वीडियो जमजम का देखें। चश्मा 4000 सुभान साल अल्लाह। कदीम है, 13 फुट 4000 चौड़ा साल। और 11 फुट लंबा है, क्या बात है। 33 मीटर गहरा है। एक पावरफुल मोटर सुभान 8000 अल्लाह। लीटर पर सेकंड के हिसाब पर इसमें से और 24 तुम घंटे अल्लाह ताला पानी की पंप कौन कौन करती सी रहती नेमत है। को इसमें झुटलाओगे। आज तक अब काई नहीं जमजम का लगी पानी भी और ना अल्लाह ही ताला पानी की का बहुत जायका बड़ी बदला नेमत है। है पूरा दिन और इसे पानी अक्ल पंप रखने करने वाले के ही सिर्फ समझेंगे। 11 मिनट बाद ही पानी अपने असली लेवल पर आ जाता है सुभान अल्लाह। और इसी कुदरत की बिना पर आज तक जमजम खुश्क नहीं हुआ। बेशक। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह।